हेलो एवरीवन। सर्दी जुकाम में अगर आप राहत पाना चाहते हैं तो ये घर का नुस्खा जरूर ट्राई करें। एक तो घर छोड़कर हर इंसान आपको करते हुए दिख रहा होगा कि इसमें मेरा घर भी इंक्लूड है। इसीलिए हम मम्मी के लिए बनाने जा रहे हैं ये हल्दी वाला दूध, जो एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल गुड़, जो गले की खराश और जुकाम के लिए बहुत ही आरामदायक होते हैं। हमने डाले हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स जो कि बादाम, काजू, पिस्ता और पंपकिन सीड्स। खड़े मसाले जो कि गले को बहुत ही आराम देते हैं, इलायची, काली मिर्च, जायफल और दालचीनी। इसका अच्छे से पाउडर ये लीजिए आपकी सर्दी का उपाय। बहुत अच्छा बना बेटा जी। इसे पीने के बाद तो दवाई की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। थैंक यू।